मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी आने वाली नई वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल घर का स्वाद में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बहुत ही टेस्टी आटे और प्याज से स्नैक्स बनाएंगे जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, चटपटे और क्रंची लगते हैं। इसे आप शाम की चाय के साथ बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। और इसे बनाने के लिए हमें चाहिए आधा कप गेहूं का आटा, आधा कप सूजी, 2 मीडियम साइज़ के प्याज बारीक कटे हुए, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, 1 छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच जीरा, 1/4 चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच चाट मसाला, 1/4 चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। सबसे पहले हम आटा गूंथ कर तैयार करेंगे, जिसके लिए हम परात में डालेंगे आधा कप गेहूं का आटा, आधा कप सूजी। गेहूं का आटा और सूजी हम बराबर बराबर मात्रा में लेंगे और दोनों ही चीज़ों को अच्छे से हम मिला देंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, 2 चम्मच रिफाइंड ऑयल, यहाँ पर आप घी भी डाल सकते हैं। और फिर से अच्छे से एक बार मिला देंगे। और फिर इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके गुनगुना पानी डालेंगे और अच्छे से मसलते हुए आटा गूंथ कर तैयार करेंगे। यहाँ हमने आटा गूंथने के लिए गुनगुने पानी का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि हमने आटे में सूजी ऐड की है। गुनगुने पानी से आटा गूंथने पर सूजी आसानी से अच्छे से गुथ जाएगी और आटा बहुत ही सॉफ्ट गूंथ कर तैयार होगा। सकते हैं आटे को अच्छे से हमने गूंथ कर तैयार कर लिया है। तो आटे को ढक के हम कुछ देर के लिए रख देंगे ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाए। तब तक हम स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं। यहाँ स्टफिंग के लिए हमने लिए हैं 2 मीडियम साइज़ के प्याज, जिन्हें कि आप देख सकते हैं बारीक कट किया हुआ है। तो प्याज में हम डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा, 1/4 चम्मच गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला, 1/4 चम्मच नमक डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिला देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया इसमें हम थोड़ा ज़्यादा सा यूज़ करेंगे क्योंकि इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम सभी चीज़ों को फिर से मिला देंगे। प्याज की स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है, तो अब हम इसे साइड में रख देंगे और आटे को खोलकर फिर से एक बार मसलते हुए हम गूंथेंगे। आटा बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है। तो आटे में से हम बराबर साइज की लोइयां तोड़ लेंगे। और एक लोई लेकर उस पर हम सूखा आटा लगाकर इसे हम गोल रोटी के बराबर बेलेंगे। बहुत ज़्यादा इसे हम पतला नहीं बेलेंगे। फिर हमने जो प्याज की स्टफिंग बनाई है वो इस रोटी पर चारों तरफ अच्छे से हम फैला देंगे। यहाँ पर आप चाहें तो प्याज की जगह अपनी मनपसंद की कोई भी स्टफिंग इसमें भर सकते हैं। और इस तरह ऊपर से अच्छे से फोल्ड करते हुए इसका हम टाइट रोल बनाएंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं रोल हमने इस तरह बना लिया है। तो चाकू से इसके हम छोटे छोटे इस तरह पीसेस कट कर देंगे।
और फिर हम एक पीस को लेकर ऊपर से चम्मच से इस तरह दबाएंगे और इसे हम टिक्की की शेप दे देंगे। आप चाहे तो इसे हाथों से भी दबा सकते हैं, पर आटा हाथों में थोड़ा चिपकेगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 से 3 हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। इसी तरह हम सारे बनाकर तैयार करेंगे। सारे ही हमने आटे और प्याज के स्नैक्स बना लिए हैं और ये तेल हमने गर्म होने रख दिया था। तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है, तो सावधानी के साथ इन्हें हम तेल में डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर इन्हें हम अलटते पलटते हुए दोनों ही साइड से बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेकेंगे। और जैसे ही इनका कलर चेंज हो जाए तो बस इन्हें हम प्लेट में निकाल देंगे और ठीक ऐसे ही हम बाकी भी फ्राई कर लेंगे। ये हमारे बहुत ही टेस्टी गेहूं के आटे और प्याज से स्नैक्स बनकर तैयार हो गए हैं, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं और ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। इन्हें आप सुबह के नाश्ते में या शाम की चाय के साथ बना सकते हैं। इन्हें आप हरे धनिए की चटनी या चाय के साथ ऐसे भी खाएंगे तो भी ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। और यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।